हेलो एवरीवन, जय श्री श्याम। तो आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसी रेसिपी जिससे कि आपके गले में अगर रेशा है या दर्द है, खांसी, जुकाम, बलगम बनती है ना, तो वो इससे ठीक हो जाएगी और आप सर्दी में बहुत ही ज़्यादा राहत पाएंगे। तो देखिए इसको किस तरह बनाना है। सबसे पहले एक अमरूद लेना है, कोई भी अमरूद ले लीजिएगा, सफ़ेद या पिंक। तो देखिए उसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस करके मैंने साइड में रख लिया है और एक मैंने आटे की लोई ली है और इसको इस तरह हमने बेल लेना है फ्रेंड्स। तो देखिए बस बहुत आसान रेसिपी बता रही हूँ, इस ट्रिक को आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा अगर आपके घर में ये वाली प्रॉब्लम चल रही है। तो सर्दी में तो आम ये हर घर में फ्रेंड्स सर्दी जुकाम हो जाता है। और अगर आपकी कोई भी पुरानी खांसी हो ना, तो आप उसको भी इससे राहत पा सकते हैं। तो देखिए बस जो मैंने आटे की लोई को मैंने बेल के इसके अंदर अमरूद को डाल के, तो देखिए इस तरह मैंने तवे पर रख दिया। बस गैस का फ्लेम मीडियम रख लेंगे। तो अब इसको हम ऐसे सेकते रहेंगे अल्ट पलट के, जब तक ये अच्छे से बीच में से पक ना जाए। तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ही आसान रेसिपी बता रही हूँ। मार्केट में अमरूद जो है ना वो आसानी से मिल जाते हैं और ये देसी इलाज करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगा आपको। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको इससे आराम आया है या नहीं। तो देखिए बस गरम गरम को मैंने इसको उतार लिया है, बस इतना सा ही इसको सेकना होता है बस, जिससे कि इसको अंदर से स्टीम मिल सके। तो आप देख सकते हैं मैंने इसका जो छिलका है ना वो फ्रेंड्स निकाल लिया है। तो अब हमें क्या करना है, एक प्लेट के अंदर इस अमरूद को हम काटेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स प्लेट मैंने इसका जो ऊपर वाला छिलका है ना और ये पीछे वाला, बस इसको साइड कर देंगे। और अब हम क्या करेंगे, इसको करेंगे कट। तो आप देख सकते हैं बस गरम गरम को ही हमने इसको काटना है, ठंडा नहीं होने देना है। जब आप इसको खाओ तो इस तरह गरम ही खाइएगा, जस्ट निकाल के, तो बहुत ही आपको आराम मिलेगा। इसके ऊपर डालिएगा काली मिर्च और डालिएगा काला नमक। तो बस ये तैयार है खाने के लिए। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। बाय बाय।